हेलो हेलो गाइस, गाइस, नमस्ते, नमस्ते, राधे राधे राधे। राधे, फिर जय से माता हमारे दी। एक न्यू कैसे हैं आप सब ब्लॉग में बढ़िया आप होंगे। लोगों का फिर से स्वागत हमारे है एक गाइस। न्यू तो मैं ब्लॉग बैठी में थी आप बाहर, लोगों मैंने का सोची गाइस आप लोगों के स्वागत लिए है। ब्लॉग स्टार्ट तो कर दें। मैंने ब्लॉग तो आज आज मैंने बहुत लेट बहुत लेट स्टार्ट ब्लॉग किया। स्टार्ट किया गाइस, बज क्योंकि गए मैं गई हैं थी हॉस्पिटल। सुबह सुबह 4, ब्लॉग साढ़े नहीं बना 4 होने पाया था वाले थोड़ी हैं। उसके विवान लिए। को मैं ट्यूशन तो मैं छोड़ा ही जब गई बैठी थी थी तो मैंने बाहर। आके थोड़े सिर में विवान दर्द को हो रहा। ट्यूशन कल छोड़ा हमारे और खाना पति वाना देव के बनाया तो लेट सिर हो में गई थी, दर्द हो रहा इसलिए था। तो आज हम आए फिर मैंने सोचा और ब्लॉग भी बना लूँ। 4 बज के दवाई साढ़े लेने 4 बजे गए। मैंने ब्लॉग स्टार्ट किया। फिर मैं हेलो यहाँ पे गाइस, कपड़े उतारे नमस्ते, कल के धुले हुए राधे संडे के, राधे, वो गुड तय बनाने मॉर्निंग। लगी कैसे हो बैठ आप के सब आराम से। बढ़िया तो होंगे। फिर तो फिर से एक मैंने सोची हमारी थोड़ी सी वीडियो बना न्यू लें आप लोगों ब्लॉग के में लिए, स्वागत है बता गाइस। दें कि मैंने मैं आज बना रही हूँ ब्लॉग क्यों कपड़े की लेट डाला तय। और आज क्यों मैंने ब्लॉग ब्लॉग स्टार्ट बहुत लेट ही किया, क्योंकि लेट वहाँ से स्टार्ट आके किया। ही खाना पीना बनाया। और वहाँ अगर मैं लेट जाती तो नंबर लेट लगता, 7वां 4 बज नंबर गए हमारा हैं। लग गया था। यहाँ से मैं काफी निकल गई थी होने वाले 9:30 हैं। बजे, चाय नाश्ता करके थोड़ी सब्जी देर कट में करके। 10-15 मिनट सब्जी बाद। नहीं बनाई थी, तो 11:30 गैस बजे के विवान गया लगभग आ गई ट्यूशन। थी मैं घर पे। आज तो स्कूल फिर नहीं मैंने भेजा था। मैं गई थी आज चाय इसकी तो पी गई थी, दवाई नाश्ता लेने बना गए थे, अस्पताल मतलब में। खा के चले गए थे, मेरा भी सिर सॉरी। दर्द हो तो रहा है। मैं गई थी और अब फिर मैं आके बना मैंने रही सब्जी हूँ कल बनाई कपड़े और घर में धोने। झाड़ू वाड़ू भी लगाई, कपड़े अपने तय बनाए। कपड़े बहुत की करके काम हो तय। गया था। आज है और 8 विवान को खाना वाना सितंबर। दिया, दवाई दिन दी, है पानी गर्म किया। सोमवार। और फिर स्कूल तो तो गया नहीं मैंने था, सोची तो मैंने छोटा सा सोची तय ब्लॉग बना बना लूँ यहाँ लें कपड़ों। फिर मैंने उसको होमवर्क आप करा के लोगों के ट्यूशन लिए। भेज दिया था। फिर मैंने और आप बाद लोग में कमेंट ब्लॉग स्टार्ट करोगे। किया। तो गाइस, तो बस नीरज आ गया फोन यहाँ लेने मैं अपना। कपड़े फोल्ड कर रही हूँ, मैंने सोची छोटा सा काफ़ी ब्लॉग पड़े बना थे ले एक आप लोगों के बैठ के। लिए। और मैं कुर्सी पे कपड़ों फ़ोन की रख कर दिया रही था, तय। तो ब्लॉग भी बन रहा था कल हमारा। धुले थे इसलिए। और तो जल्दी जल्दी से बना ये रहा। लेती हूँ। और नीरज भाई भी आ गया था, मैंने फ़ोन फोन लिया उसका था मेरे ब्लॉग पास था। डालने के मैंने कल लिए। का आज ब्लॉग डाला था, वाईफाई तभी जोड़ के, तो लेट फिर वो डाला है फ़ोन ले गाइस, गया देख था। लेना आप लोग, मैं ठीक है। उसको फ़ोन उठा के दे रही थी यहाँ सुबह पे मैं सुबह गई थी हॉस्पिटल। विवान को खांसी हो कपड़े रही थी, फोल्ड दवाई करते में आराम करते नहीं मिल सबके रहा था। रख रही थी। फिर फिर मैंने भैया आके जी ने अंदर रख बताया दिए। एक हॉस्पिटल उसके पालका बाद फिर बाजार, मैंने बर्तन वर्तन वहाँ धुले। बढ़िया था बच्चों वाला। वीडियो वहीं से कोई दवाई ले पकड़ने आई। वाला फ़ोन है नहीं, देखो विवान दवाई भी छोटा खाएगा है, तब आराम मेरे से मिलेगा। जैसे बनता है वैसे मैं बना लेती हूँ ब्लॉग। उसकी तो खांसी आप थी लोग और बुरा कुछ नहीं मत निकला उसको, मानना, सब क्योंकि मैं नॉर्मल है, जैसे बना बढ़िया। पाती वैसे गया बना लेती, ट्यूशन, आज बोल भी स्कूल पा नहीं भेजा लेती था जैसे क्योंकि 9 बजे जल्दी जाना जल्दी। था वहाँ पर। तो नंबर भी अभी मेरे को इतना आ जाए अनुभव नहीं जल्दी है, से। क्योंकि मैं 7वां ब्लॉग नंबर हमारा पहले भी लग गया बनाती था। थी, पर मैं सही से बोलती जितने थी, पर जल्दी अब गए तब भी भूल लेट गए। तो हो ही जाता बोलना है ऐसे लगता क्या बोलूँ क्या थोड़ा। नहीं, जो आता सो मैं बोल देती, पर ये है खराब, कोई गलत मैं कर शब्द रही नहीं हूँ तय बोलती हूँ मैं। कपड़ों तो की। यहाँ पे विवान के फिर मैं कपड़े करने लगी फोल्ड, आज स्वेटर मालाल वेटर, भी काटा है। कल के कपड़े धो लेते। कल भी संडे को गैस मैं थक गई थी, तभी ब्लॉग कम बन पाया था। तो मैं वहाँ कोने पड़े थे कपड़े, वो उठाने चली गई उठ के। तो यहाँ पे हमारे कपड़े मैंने सोचा खड़े होके बना लें। ये सूट मैं लाई थी पिछली साल, गरम है, यही मैं डाल के चली गई थी। नया ही रखा था, 1 घंटा नहीं डाला था। मैं जा रही थी गाँव पिछले साल, क्योंकि जनवरी में ले आई थी मैं। सो हमारी दीदी के ससुर जी हैं, वो एक्सपायर हो गए थे। मैं सोची गाँव जाएंगे तो मैं ये गर्म ठंडी थी ज़्यादा, तो ठंडी की वजह से मैं गई नहीं, फिर ऐसे कपड़े रखे रहे। तो मैंने फिर ये कल डाल लिया, मैंने कही गाड़ी पे हवा लगेगी, मैंने ये सूट डाल लिया था। इसका शॉल भी है, मैंने डाला नहीं, वो थोड़ा छोटा है, तो मैं सही से कान नहीं ढकते हैं उसमें। सूट तो मुझे परफेक्ट हुआ, बढ़िया फिटिंग भी। मैं डबल एक्सल लाती हूँ, डबल एक्सल ही चलती हूँ। यहाँ मैं उधर देखने लगी थी स्कूल की तरफ, पहले लिया था पिछले साल। तो देख सकते हो आप लोग फोल्ड कर रही, इतने कपड़े 4-5 बार रखी है। और फिर मैंने आके कम्बल था, वो मैंने उस दिन सिला था, 2 कम्बल एक कर दिए थे, उसमें मैंने फिर कवर डाला और वीडियो नहीं बनाई थी गैस, क्योंकि फ़ोन पकड़ने वाला कोई नहीं है हमारे पास, इसलिए मैं वीडियो नहीं बनाती। तो जैसे मेरे से बनता मैं रख के कोशिश करके वीडियो बना लेती हूँ थोड़ी बहुत। हमारे कपड़े फोल्ड हो रहे हैं, आप लोग भी एंजॉय करते रहो। मशीन तो है नहीं हमारे पास, क्योंकि मैं
कपड़े हाथ से धुलती हूँ और थक भी जाते हैं, दांत भी दुखने लगते हैं। क्या करें, ये कूलर नीचे से लाए थे, धरती के ऊपर रख दिया, कपड़े हमारे फोल्ड हो गए थे, मैंने उठा के थोड़ी वीडियो बना ली। फिर मैं यहाँ अंदर कपड़े रख दिए थे टेबल पे, यहाँ पे रख दिए थे टेबल पे। फिर मैं अंदर आ गई, फिर मैंने बर्तन धुले, खाना चाहिए फोन किया, नीरज से खाना नीरज खाएगा और मैंने मना कर दी थी। फिर मैं पोछा लेने चली गई विवान को, यहाँ नीचे आ गई। फिर चल जाएंगे, मन की लेट वीडियो बनाएंगे और जल्दी से जाना, लेट करती इसलिए तो चलते रहना हमारे साथ वीडियो में गाइस, और सपोर्ट भी किया करो, लाइक किया करो, देखा करो पूरा व्लॉग, जैसे मेरे से बनता वैसे बना लेती। तो गाइस आप लोग बड़े बड़े लोगों को तो इतना सपोर्ट करते, छोटे लोगों को एक लाइक कमेंट कर दिया करो प्यारा सा, आशीर्वाद मिलेगा आप लोगों को। तो मैं यहाँ पे जा रही हूँ फटाफट, यहाँ मैं बोल नहीं रही थी, फिर मैंने सोचा घर जाके आवाज़ भर दूँगी। तो यहाँ चलते जा रही हूँ मैं, आधी दूर आ गई। फिर यहाँ पे फिर वो दीदी बैठ रही थी, फिर वो खेल रही थी, उनकी बच्ची भी थी, यहाँ उनके बच्चे थे, कंचे खेल रहे थे। फिर उनसे मैंने राम राम नमस्ते करी थी, बोलने के हाथ राम जी, चलते रहना। बस यहाँ पे लाइट नहीं जग रही थी, अंधेरा होता। चली गई मैं, गली है, कोई डर नहीं है हमारे यहाँ, बढ़िया है सब यहाँ के लोग भी है। यहाँ आके थोड़ा मुड़ने पड़ेगा, यहाँ कोने पे लाइट जग रही है पीली पीली, यहीं पे इस साइड पे मुड़ने पड़ेगा। ये ले लिया शाम को एडिट कर लिए करे, अब टाइम नहीं मिलता है। यहाँ आ गई, यहाँ दो बच्चियाँ मिल गई थी, ये देखो जा रही हैं, दोनों बहनें लगती थी। मैंने के दूध लेके जा रही थी चाय के लिए या कुछ भी, मैंने उनकी वीडियो बना ली। मैं आ गई यहाँ पे, बस विवान भी आने वाला है थोड़ी देर में, बस पहुँच गई। तो गाइस मैंने विवान को दे लिया, चलते हैं घर वापस। वीडियो नहीं बनाई थी, उनके घर के लिए पास बंद कर दी थी। देखो किसी को पसंद है किसी को नहीं है, या तो कोई कहे हमारी वीडियो बनाई तो मैं उनकी वीडियो बना लेती, लेकिन पता नहीं किसी को पसंद ना हो, इसलिए मैं कैमरा चालू नहीं करती, ब्लॉग भी ख़राब हो जाएगा। कुछ कोई कहने लगे मुझे अच्छा नहीं लगता है, वैसे तो कुछ नहीं, वीडियो किसी को नहीं होती पसंद। यहाँ मैं चलते जा रही हूँ, मुझे कालवांग बना के रख रही थी, गरम किया, अकेले से काम कर दिया, मन कर रख दिया। नीरज को उनको दिया, वीडियो नहीं बनाई, जब मैं खा रही थी फिर वीडियो बना ली थी। बस यहाँ पे आ गई, बस ये चलने के लिए कटिंग कर रहा था भाई हमारा, अंदर हमारे हसबैंड की बैठी थी, विवान दौड़ता दौड़ता वहाँ चला गया था। यहाँ जो ये आ गए हैं हमारे पति भी, मैं कुछ कहने लगी, ये हंसने लगे थे। फिर मैं ऊपर आ गई थी थोड़ी देर में, फिर विवान पप्पी खिलाने लगा, ऊपर आई तो घर आ हलवा गरम किया।
हलवा खा लो आके, देखो विवान कैसे खा रही थी। सही सिखाया करो, मैंने खा लिया। डॉक्टर ने कहा है थोड़ा सा खा सकता है। खांसी भी आ गई है। और चीला और पराठा आलू खा लिया, अभी और देंगे इसको। चीला सुबह पराठा बनाई दिया था मैंने चीला, इनको। डॉक्टर ने बताया चीला आलू खिला तो देना। प्लेट खाली हो गई थी, यहाँ रखी थी। सूजी का हलवा भी खा सकता है। बैठ की बोलने लगी कि रोटी बना ले, बर्तन धुल ले। 8:30 और बर्तन थोड़े पड़े थे, वही हलवा खाया था, पैकेट में धुल के गई थी। बने रहना ब्लॉग में एंड तक। हलवा मैंने खा लिया, विवान भी खाना खा रहा, मैं बना रही हूँ रोटियाँ। आ जाओ आप लोग भी खा लो आके। तो आप लोग भी रोटी खा लो आके। 5-6 रोटी बनाएंगे, नीरज खाएगा, मैं लोग नहीं खाएंगे, हम और इसके पापा, क्योंकि पेट भरा भरा लग रहा है। अभी खाई थी ना 1-2 बजे खाना, इसलिए अभी हलवा भी खा लिया। तो आ जाओ गैस, रोटी खा लो। आटा सुबह का लगा रखा था, तो जल्दी बना ले, फिर मिलते हैं आप लोगों से। और सब्जी सुबह बनाई थी आलू गाजर की, गरम कर दी, बिल्कुल सूखी कर दी। नीरज जी खाना खाएगा, बस थोड़ी रोटी है, बना ले जल्दी से। बस तो गाइस सपोर्ट किया करो, लाइक किया करो, कमेंट किया करो। आप लोग देख के लाइक कमेंट कुछ नहीं करते हो, प्लीज़ सपोर्ट किया करो। इतनी मेहनत से व्लॉग बनाते, घर का सारा काम, तो आप लोग भी थोड़ा सा टाइम काट के हमारा व्लॉग देख लिया करो प्लीज। लाइक नहीं किया करो, कमेंट ना किया करो, तब भी देख लिया करो बस। मुझे भी कामयाब बनाओ फटाफट। आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है प्लीज। खांसी हो रही है, अभी दवाई दूंगी उसको। पानी वानी गरम कर दिया मैंने, पानी पी लो। जल्दी से रोटी बना ले फटाफट, ठीक है। मिलती हूँ थोड़ी देर में। खाना बन गया था, मैं आ गई थी नीचे थोड़े घूमने के लिए। विवान भी खेल रहा है, अभी दिखा रहे हैं आप लोगों को। ये रहे दोनों। आजा विवान।